भीषण गर्मी में एक नीम का छोटा पौधा मुरझा रहा था। तपती जमीन से धुआं उठ रहा था। एक नन्हा तोता रोज पास के कुएं से पानी की बूंदें लाकर पौधे पर डालता था। कई दिनों की मेहनत से पौधा बड़ा पेड़ बन गया। नीम पर घना साया और फल आने लगे। तोते ने वहीं अपना घोंसला बनाया और अंडे दिए। एक दिन सड़क चौड़ी करने मशीनें आईं और पेड़ काट दिया गया। घोंसला टूट गया, अंडे बिखर गए। तोता बिलखने लगा। कुछ दिनों बाद उसी जगह से नया नीम का अंकुर फूट पड़ा। पेड़ फिर जी उठा, पर तोते की आंखों में